कि अफगान तालिबान जो हैं वो रशिया से अपना एयर डिफेंस सिस्टम खरीदने जा रहे हैं। बड़े लंबे अरसे से रशिया और अफगान तालिबान के दरमियान बातचीत जारी थी, डील हो रही थी, लेकिन अब ये खबर कंफर्म हो गई है कि अफगान तालिबान रशिया से एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो खरीदने जा रहे हैं। और कहा जा रहा है कि एयर डिफेंस सिस्टम पाकिस्तान के लिए खरीदा जा रहा है। तो दोस्तों, एक बहुत बड़ी न्यूज़ आई है कि तालिबान रशिया से जो है वो एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो खरीदने को जा रहे हैं। और रशिया भी ये देखिए, ये मसला अभी नहीं हुआ है, ये बात अभी नहीं हुई है। ये पिछले कई महीनों से ये रशिया के साथ जो है बातचीत चल रही थी तालिबान की, लेकिन अब जाके कंफर्म हुआ है कि रशिया मान गया है कि रशिया अब अफगानिस्तान को देगा या बेचेगा या सेल करेगा एयर डिफेंस सिस्टम। तालिबान की जानिब से एक बार फिर पाक अफगान सरहद पर बिला इश्तियाल जारी है। पाक अफगान तालिबान की अफगान इलाके फिलसोन से पाकिस्तानी चेक पोस्टों पर बड़े हथियारों से बिला इश्तियाल फायरिंग। पाक आर्मी की जानिब से अफगान साइड से की गई फायरिंग का मुंह तोड़ जवाब। 8 अफगान तालिबान हलाक, 16 जख्मी हो गए। हलाक होने वालों में 2 अहम कमांडर्स खलील और जान मोहम्मद भी शामिल। बेसिकली ये अमेरिका और रूस के जो रिलेशंस हैं उसके बीच में आके जैसे इन्वेस्टमेंट और अफगानिस्तान के साथ डील कर रहा है वो, जिसका लॉस उसके नेबर पाकिस्तान को हो सकता है। पाकिस्तान को उसके लिए मेरा ख्याल है तैयार होना चाहिए। मसले की ये है कि वो एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो पाकिस्तान के लिए खरीदा जा रहा है, क्योंकि आपको पता है कि अफगानिस्तान और पाकिस्तान की बिल्कुल भी आपस में नहीं बनती। नो डाउट एक वक्त था कि हमने इन्हीं अफगान तालिबान को सपोर्ट किया था, लेकिन आज पाकिस्तान मानता है कि ये अफगान तालिबान पाकिस्तान के जानी दुश्मन बन चुके हैं। आपने अभी एक बहुत अच्छा कहा है कि मतलब एक ऐसा वक्त है कि हमने अफगानिस्तान के तालिबान को सपोर्ट किया। ये मैं बिल्कुल ये चीज़ सही नहीं समझता कि एक ऐसा ग्रुप जो किसी मुल्क के पॉलिटिक्स को या उसके सोशल सिस्टम को नुकसान पहुंचाए और दूसरा मुल्क उसको सपोर्ट करे। बेसिकली ये अमेरिका और रूस के जो रिलेशंस हैं उसके बीच में आके जैसे इन्वेस्टमेंट और अफगानिस्तान के साथ डील कर रहा है वो, जिसका लॉस उसके नेबर पाकिस्तान को हो सकता है। पाकिस्तान को उसके लिए मेरा ख्याल है तैयार होना चाहिए। जैसे इससे पहले अमेरिका की इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान में थी और उसकी जो कीमत है सारी अफगानिस्तान ने चुकाई है। उसके ऊपर जितने भी अमेरिका की जो वॉर थी उसमें मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का कंट्रीब्यूशन रहा है, जो अनफॉर्चुनेटली नहीं होना चाहिए था। वो इमरान खान भी जैसे कहता है कि हमें किसी की जंग में पड़ने की ज़रूरत नहीं है, हमारे अपने माशी हालात बाकी इतने हालात हैं उन पे तवज्जो देनी चाहिए और उनको इम्प्रूव करना चाहिए। वैसे पाकिस्तान और जो अफगानिस्तान के अपने रिलेशंस हैं ये बड़ी लॉन्ग हिस्ट्री है। 1873 में जब ड्यूरेंट लाइन खींची गई थी और जिसमें इन दोनों को अलग अलग किया गया था, जिसको अफगानिस्तान ने तो नहीं माना था लेकिन पाकिस्तान ने इसको तस्लीम किया था। और उसके बाद जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अंदर टेंशन्स नहीं है, जैसे अफगानिस्तान के साथ ईरान के बॉर्डर्स हैं, इंडिया के हैं, और पाकिस्तान में जितने दहशतगर्दी के वाक़यात होते हैं मैं समझता हूँ उसमें अफगान बॉर्डर यूज़ होता है। हमें उस पर काम करना चाहिए और जो अफगानिस्तान के साथ हमारे रिलेशंस हैं उनको हमारे साथ लड़ाई नहीं करनी चाहिए। पहले भी उन्होंने अमेरिका के साथ जो जंग करके उनको हासिल कुछ नहीं हुआ, उल्टा नुकसान ही हुआ है। रशिया से जो है वो एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो खरीदने को जा रहे हैं। और रशिया भी ये देखिए, ये मसला अभी नहीं हुआ है, ये बात अभी नहीं हुई है। ये पिछले कई महीनों से ये रशिया के साथ जो है बातचीत चल रही थी तालिबान की, लेकिन अब जाके कंफर्म हुआ है कि रशिया मान गया है कि रशिया अब अफगानिस्तान को देगा या बेचेगा या सेल करेगा एयर डिफेंस सिस्टम। देखें, पाकिस्तान के साथ हर अगले दिन जो है वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान की डेवरिन लाइन पे फाइट हो रही है और हर रोज जो है कभी वहां से अटैक हो रहा है, कभी यहां से अटैक हो रहा है और ये सिलसिला रुकने वाला नहीं है। अब ये एयर डिफेंस सिस्टम की न्यूज को लेकर पाकिस्तान ने, स्पेशली इनके आर्मी चीफ ने जो है उसने खुल्लम खुल्ली जो है वो धमकी दी है अफगानिस्तान की सरकार को और अफगानिस्तान को कि अब हम और सब्र नहीं करेंगे। और जो है वो ये लोग पता नहीं अपनी जुबान में कैसे बोलते हैं कि हमने तुम्हें बहुत भाई बोल दिया, अब और तुम्हें भाई नहीं बोलेंगे, अब हम तुम्हें जवाब देंगे तुम पे हमला करके। अफगानिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर मुल्ला याकूब ने स्टेटमेंट दी है और उसमें यह बात की जा रही है कि उनका इशारा पाकिस्तान की तरफ है। खबर ये
तलाश करने पर मुझे मिल गई और ये खबर पब्लिश हुई है एटलस न्यूज में। क्या अफगानिस्तान के जो तालिबान है, क्या उनकी जंग ऑलरेडी पाकिस्तान के साथ नहीं है? तालिबान ने तो पहले ही पाकिस्तान के ऊपर जंग लॉन्च की हुई है। तालिबान तो धड़ाधड़ फट रहे हैं वहां पर जाकर, टीटीपी जो है वो तो धड़ाधड़ वहां पर फट रहे हैं और उनकी वजह से तो कितने ही ऑपरेशंस हो चुके हैं। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदुस्तान के दहाड़ चैनल में। तो दोस्तों, जैसे कि आपने वीडियो में देखा, आए जानते वीडियो के बारे में। दोस्तों, खबर आ रही है कि तालिबान पाकिस्तान के भिड़न के साथ ही तालिबान ने रूस से मांग की है कि रूस का सबसे खतरनाक डिफेंस सिस्टम, इस बात का खुलासा खुद तालिबान ने किया है। तालिबान के रक्षा विभाग के जो लॉजिस्टिक के चीफ हैं, उन्होंने इस बात को कंफर्म किया है कि दोस्तों समूह को रूसी रक्षा प्रणालियों की आवश्यकता है। भविष्य में वे अपनी वायु रक्षा प्रणालियों को बढ़ाने के लिए रूस से निर्मित उपकरण खरीदने की क्षमता रखते हैं। तालिबान को वायु रक्षा और हवाई क्षेत्र में नियंत्रण के लिए उपकरणों की आवश्यकता होगी। दोस्तों, रूस एक टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में ही एक उन्नत देश है। दोस्तों, जब भी परिस्थितियां अनुकूल होंगी, तालिबान रूस निर्मित रक्षा उपकरण खरीदेगा। समूह के पास वर्तमान में ज़मीनी सैन्य उपकरण हैं। तालिबान वर्तमान में सीमाओं की रक्षा के लिए अमेरिका द्वारा निर्मित व छोड़े गए हथियारों का उपयोग कर रहा है, उपकरणों का उपयोग कर रहा है, और वो कह रहा है कि हम सीमाओं को पूरी तरीके से सुरक्षा कर सकते हैं। इसके लिए ज़रूरी सभी हथियार हमारे पास मौजूद हैं। तो दोस्तों, ये बयान था तालिबान का, जिसमें वह दो बातें साफ होती है। पहली बात ये कि पाकिस्तान अगर ये सोचता है कि तालिबान के पास हथियार नहीं है तो वे गलत सोच रहा है, और दूसरा ये कि अगर रूस और तालिबान के बीच इन हथियारों की डील होती है तो इससे पाकिस्तान की पूरी तरीके से नींद उड़ जाएगी। दोस्तों, भारत हमेशा से चाहता है कि अफ़गानिस्तान के भाई बहन हमेशा सुखी जीवन बिताएं, लेकिन बिना आतंकवाद के। ऐसे में देखा जाए तो भारत के नज़रिए से तालिबान और रूस के बीच जो इस तरीके से सैन्य सहयोग की संभावनाएं भारत के लिए गंभीर सुरक्षा का विषय के लिए चिंता हो सकता है। तालिबान की सैन्य क्षमताओं में वृद्धि, विशेष रूप से रूसी हवाई सुरक्षा प्रणालियों के साथ दक्षिण एशिया में शक्ति संतुलन को वह प्रभावित कर सकती है। अगर वही बात हम पाकिस्तान की करें तो पाकिस्तान के साथ तालिबान के संबंध इस पूरे परिदृश्य में संबंधों को और पेचीदा बना सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ऐसी वीडियो देखना पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा वीडियो को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।